नमस्कार दर्शकों, आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। आज मैं मेरा पिताजी के साथ पहाड़ पे आया हूँ। यहाँ पे एक छोटा सा नदी है। आप सभी को आज हम दिखाएंगे ये छोटा सा नदी में हमारे पूर्वज से बनाते आया हुआ एक ट्रैप, मेंढक का ट्रैप है। हमारे यहाँ पे समय समय पर सीजनल फ्रॉक्स जाते रहता है साफ़ सफाई नदी में, तो उसको हम ज़माना से पिताजी के पिताजी से पकड़ के खाते हुए आ रहा है। तो आज हम वही तरीका को आपको हम दिखाएंगे। पीछे में मेरा पिताजी बैम्बू काट रहा है। सबसे पहले आपको हम ट्रैप्स कैसे बनाया जाता है बैम्बू से वो दिखाएंगे। उसके बाद नदी में लगाने वाला को भी दिखाएंगे। अगर मेंढक मिलेगा तो मेंढक को पकड़ने से लेकर खाने तक आपको हम दिखाएंगे। चलिए सबसे पहले आपको हम दिखाते हैं ट्रैप्स कैसे बनाया जाता है। देखिए, हमने ये बैम्बू से बैम्बू काट के निकला है। यहाँ पे देखिए, ऐसे इतना लंबा लंबा टुकड़ा काट के देखो। ये पिताजी तो छोटा पीस कर रहा है। ऐसे करने के बाद ऐसे बनाएंगे। देखिए, ये ऑलरेडी आधा बना के है और वहाँ पे ये यहाँ से बनाएंगे टेप्स को यहाँ लगा के। इसलिए आपको आगे दिखाते हैं। और हमारे यहाँ पे गर्म सीज़न को थोड़ा सा जंगल घुसने से लीच बहुत काटता है। मेरा पिताजी का आप पाँव को देखिए, पूरा लीच काट के खून खून कर दिया। मैंने मेडिसिन लेके आया था, मगर कुछ काम से पिताजी थोड़ा आगे निकल गया, इसलिए बहुत काट दिया। देखिए, खून खून हो गया। देखिए, यहाँ से ऐसे करते हैं। तो तोड़ने के बाद अंदर का ये चीज़ को आता है इस तरह से। ये साइज थोड़ा बड़ा हो गया, इसको पिताजी दो टुकड़ा करेंगे। ये सब उसी तरह से बनाया गया है। तो अभी पिताजी आपको दिखाएंगे तो ट्रैप कैसे बनाया जाता है। Hipim pak, hipim naga de pीछे तेरे कुछ। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये सिंगल होने से पहले का रास्ता से जाना पड़ जाता है, इसलिए पिताजी इसको दो टुकड़ा के पहले का अंदर वाला को अभी लेके आएंगे। पहले ऊपर वाला को अंदर कर देंगे। अरे देखिए, अंदर वाला को उठाते जाएगा। आगे जो अंदर था एक रस्सी का, ये रस्सी का, उसको ऊपर उठाते जाएंगे। फिर अभी जो ऊपर है उसको अंदर करते जाएंगे। ऐसा हो कि आपको ऊपर तक बना के यहाँ से बड़ा बनाना है। अब देखिए, यहाँ से इतना लंबा तक सेम बनाने के बाद यहाँ पे इसको थोड़ा बड़ा करने के लिए ऐसे तान के बनाएंगे। इसके बाद इस साइड जो बड़ा हो जाएगा
देखिए अभी ऐसे बन गया। सबको ऐसे बनाएगा अभी। ये पूरा ट्रैप रेडी है। अगर आप में से कोई ये ट्रैप बनाता है तो कमेंट करके बताइए आप ये ट्रैप को क्या बोलते हैं। हमारा भाषा में इसका नाम सक्यम है। ये इसलिए बनाया जाता है ताकि ये मजबूत हो। यहाँ पे ऐसा रस्सी बांधेगा वैसे इजीली ना निकल जाए, इसलिए ऐसे बनाया जाता है। अंदर ऐसा दिखता है। ये देखिए आखिरी डंकी है। Hei termi ketem. ये खत्म है। Apa sok teh dan sobek. Sero terkok tidak sobek. Habe mate kana. Aku. ये देखिए हमारा ट्रैप रेडी है। अभी आपको दिखाएंगे इसको कैसे लगाया जाता है। ये मेंढक का नाम जो पक्कर है अपना लोकल में। ये वाइपर स्नेक का जैसे दिखता है और इसमें पॉइजन भी होता है। सर्दी खांसी होने से विलेजर इसको चूसता है, इसका बदन को। इसका बदन में एक जाल वाला आपको टेस्ट मिलेगा। ये देखिए इसको इंसान भी खाता है, मगर ये जो कच्चा होने से मिर्च का जैसे टेस्ट होगा, पकने के बाद ये जो बाकी नॉर्मल टेस्ट आएगा। फाइनली हमने सक्यम बना लिया है। अभी आपको हम लगाने वाला दिखाएंगे। ये जो सक्यम को हम जहाँ पे वाटरफॉल होता है डाउनफॉल में लगाता है, उसमें मेंढक घुसने से वापस नहीं निकलता है। अगर आप प्लेन जगह में लगाएंगे तो मेंढक जो ट्रैप में घुसेगा मगर वो वापस निकल जाएगा। देखिए हम कहाँ पे पहुँचा है। मैं वो नीचे से आया हूँ पहले ऊपर को लगाने के लिए। तो देखिए मैं वो जगह में लगाऊंगा। ऊपर भी लगा सकता है मगर ऊपर में थोड़ा रिस्की है, इसलिए मैं यहाँ पे लगाऊंगा।
गुड मॉर्निंग व्यूअर्स। कल हमने फ्रॉग ट्रैप लगा के आया था, आज नेक्स्ट मॉर्निंग है। आज मैं सुबह 4:30 बजे उठकर यहाँ वापस आया हूँ। कल का ट्रैप में क्या घुसा है क्या नहीं घुसा है आप सभी को दिखाने के लिए है। आज सुबह बहुत बारिश आ रहा है, आप देख सकते हैं। मैं यहाँ पहुँच गया। सबसे पहले ऊपर वाला को देखेंगे, उसके बाद धीरे धीरे नीचे तक जाएंगे। आखिरकार मैंने पूरा ट्रैप्स को देख लिया। फ्रॉग्स थोड़ा सा आया है। एक्चुअली नेक्स्ट मंथ से
ये जो सीजनल वाला फ्रॉक ज़्यादा ट्रेप्स में मिलेगा, मगर थोड़ा सा मिला है, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये आज का मेरा मेहनत है, कल का मेहनत है। इसको हम जाके घर में चावल के साथ खाने वाला आपको दिखाएंगे, बॉयल करके। ये फ्रॉक कैचिंग वाला सीरीज़ जो लंबा सीरीज़ जाएगा, क्योंकि अक्टूबर को ये वाला बहुत ज़्यादा मिलेगा। उसके बाद उससे नेक्स्ट वाला मंथ में भी जब राइस हार्वेस्टिंग हो रहा होगा ठंडा सीजन को, तब भी सीजनल वाला फ्रॉक मिलते रहेगा। तो आप हमारे साथ बने रहिएगा। हम इसको अलग अलग प्रकार से अलग अलग फ्रूट्स के साथ कैसे कैसे खाया जाता है, बैम्बू में पका के, जंगल में पका के, वो सब जो भी पॉसिबल होगा आपको हम दिखाते रहेंगे। तो चलिए घर चलते हैं, आपको हम घर में मिलेंगे। तो मैं घर आ गया और देखिए ये मेंढक का पेट को साफ करके बॉईल किया है। बैम्बू शूट दीते सबका साथ में बॉईल किया है। मैं इसको चावल के साथ खाऊंगा अभी। इसको तच्छी तब्बे उसके बाद तसे का साथ भी खाया जाता है। आपको फ्यूचर में हम तसे मिलने से दिखाएंगे। जो फीमेल तब तक है, इसका अंदर में देखिए, इसको साफ नहीं करता। ये सीजनल फ्रॉक है, बस पकाने के बाद स्टोमक को हटा के फेंक देता है। उसका बाद ये देखो अंडा, ये अंडा जो चावल का साथ खाने के लिए बहुत अच्छा होता है। और ये वाइपर कलर वाला मेंढक है, तक्कर इसका नाम। जो ये जो मेडिसिनल फ्रॉक है, कभी दिन डिटेल से आपको वीडियो बना के दिखाएगा। नेक्स्ट मंथ में आपको हम दिखाएंगे ये वाला फ्रॉक जो 2-3 ट्रेप में ही नारा में फुल होने तक मिलेगा। अभी 1-2 ही मिल रहा है, सीजन नहीं है, नेक्स्ट मंथ से होगा। ये बैम्बू है, कल पिताजी हम दोनों जंगल से तोड़ा, जंगल का बैम्बू। हम कोशिश करेंगे जब तक ये जो फ्रॉक मिल रहा है अलग अलग प्रकार से आपको हम दिखाते रहेंगे। तो आप हमारे साथ देखते रहिएगा, कनेक्टेड रहिए। हम कोशिश करेंगे दिखाते रहने के लिए।